और कैसे हैं दोस्तों? आज हम बात करेंगे बाउल साउंड्स की, जिसको बाउल साउंड्स भी कहते हैं और एब्डोमिनल साउंड्स भी कहते हैं और पेरिस्टाल्टिक साउंड्स उसका साइंटिफिक या मेडिकल टर्म है। ये वो साउंड्स होती हैं जब आपके स्टमक से इंटेस्टाइन के अंदर आपका फूड जाता है और उसके बाद में वहाँ पे फ्लूइड का मूवमेंट, खाने का मूवमेंट और गैस के मूवमेंट की वजह से ये साउंड्स प्रोड्यूस होती हैं। तो ये साउंड्स एक्चुअली इसलिए नहीं होती, जो कॉमन एक मिसकंसेप्शन है कि हमको भूख लग रही है इसलिए हमें पेट में गुड़गुड़ाहट हो रही है और आवाज़ आ रही है। ये साउंड्स भूख लगने की नहीं होती है। ये साउंड सिर्फ जब होती हैं जब आपके उसके अंदर गैस का, फूड पार्टिकल्स का और लिक्विड का मूवमेंट होता है, जैसे आप इस इमेज में देख रहे हैं। अगर आप किसी के पेट पे कान लगा के बैठेंगे तब भी आपको ये साउंड्स सुनाई देंगी। और ये साउंड्स बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं कि जिन लोगों में ये साउंड्स कम हो जाती हैं उनके अंदर एक डिफरेंट कंडीशन होती है, ऑब्स्ट्रक्शन होता है कहीं ना कहीं। जिनमें बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती हैं उनके पेट में कोई इन्फेक्शन होता है, डायरिया हुआ हुआ होता है। और ये पर्सन टू पर्सन वेरी करती है, वो आपका जो डॉक्टर है या सर्जन है वो देख के डिसाइड करता है। नॉर्मल लोगों के अंदर भी ये साउंड्स होती हैं, पर इसकी फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम है या नहीं है।